Hey, so all, welcome back to my YouTube channel. I am Dr. Rai with all of you. So, in today's video, we will discuss about the pain related to this joint, that is the TMJ joint. TMJ stands for temporomandibular joint. क्या आपको भी यहाँ से कोई क्लिक की साउंड आती है? सो आइए जानिए उसके पीछे का कारण क्या है. So, let's begin. First of all, what is TMJ? TMJ stands for temporomandibular joint. You have to know that TMJ basically consists of group of muscles, and it consists of a fluid, that is the synovial fluid, and it consists of a disc that is called interarticular disc. These three things compose of TMJ. Okay. So first of all, TMJ is a biarthrodial joint, which means that this joint is present on both of the sides, means here also and here also. So this is the biarthrodial joint. Okay. And secondly, it is also called as a hinge joint or a ball and a socket joint. Okay. So what are the reasons behind you get a click sound here along with the pain? First of all, most important reason is the stress. Stress can cause the tension buildup in lot of many muscles, like on the side of neck we have sternocleidomastoid muscle, on back we have a trapezius muscle, on top of head there is a fan shaped muscle that is called temporalis muscle, and here we have a masseter muscle. Whenever we are in tension, these muscles gets lot of stressed, and which can further aggravate the pain that in this region, that is called temporomandibular joint. Most important reason is the stress. Second most important reason is the physical exercise. We are doing lot many exercise, like physical exercise can be in any other form, like excessive opening and closing of mouth, excessive chewing of hard foods. So it is the main cause. And third, it is most common in young ladies. As compared to men, in ladies, this is more common. TMJ joint click sound problem. Okay, and it is more common in college students or school going students because of the stress buildup. So these were the reasons that were involved in the TMJ joint pain. So how you can assess whether you are suffering from this kind of pain or not? So first of all, what you can do to assess it, place your two fingers behind your ear like this. Okay. Now you have to slowly open your mouth and close your mouth like this. You have to assess whether you are feeling any kind of pain here or any kind of click sound. Then you have definitely a TMJ joint problem. Okay. What is the another way to assess? Place your hand this side. Okay. And move your mouth to that side. Whether you are feeling pain here, then it's definitely a problem. Same you can do on another side. You have to move your joint side to side. Okay. Third, whether when you are opening your mouth or closing your mouth, do you feel any kind of pain? If yes, along with you get a headache, then it's definitely a sign that you are facing with a temporomandibular joint problem. This is the three ways that you can assess the TMJ joint problem at your home. Okay. So basically, what does it happen? Why does it happen? TMJ joint click sound problem. Why does it happen? So this is our joint. Okay. Above there is a one bone that is called temporalis. In between we have a joint containing the interarticular disc, and below we have another bone. This bone, that is the mandibular bone. Okay. Upper bone, that is the temporalis bone, is always fixed. It cannot move. But the lower bone, that is the mandible, we can move it. Like we can move it side to side, open it. So this bone is able to move. So the in-between region between the upper bone and the lower bone is called as the interarticular disc. So this interarticular disc along with mandible, they move in coordination with each other. Okay. अगर हम अपना माउथ ओपन कर रहे हैं तो वो भी खुलेगा. अगर हम अपना मैंडिबल आगे लेके जा रही हूँ तो ये मेरा जॉइंट भी इंटरआर्टिकुलर डिस्क है, ये भी आगे मूव करेगी. सो दिस डिस्क मूव्स इन कोऑर्डिनेशन विद आवर मैंडिबल, दैट इज द लोअर बोन. ओके. So what's the reason behind the click joint? Basically what happens when we open our mouth, okay,
जॉइंट अपनी पोजीशन से हिलता नहीं है, स्टक हो जाता है, या फिर जब हम मैंडिबल को फॉरवर्ड लेके आते हैं, हमारा डिस्क भी आगे की तरफ मूव होना चाहिए, बट ड्यू टू सम रीज़न देर इज़ अ लैक ऑफ हार्मनी इन मूवमेंट बिटवीन द टू. सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस, लेट्स वेट फॉर अ मोमेंट. हाँ, सो बेसिकली व्हाट हैपन्स, जब हम अपना मैंडिबल आगे मूव करने की कोशिश करते हैं तो हमारा डिस्क भी उसके साथ आगे मूव करना चाहिए, बट व्हाट हैपन्स इज दैट डिस्क थोड़ा लैक बिहाइंड करता है. मैंडिबल पहले फॉरवर्ड मूव करेगा और डिस्क बाद में आगे आता है, तो उन दोनों की मूवमेंट आपस में कोरिलेट नहीं करती, जिसके कारण वहाँ पे एक फ्रिक्शन क्रिएट होता है. उस फ्रिक्शन के कारण वहाँ पे क्लिक साउंड होती है और फर्दर हमें पेन होता है. सो इन दोनों की मूवमेंट आपस में कोरिलेट ना होने के कारण ही हमें क्लिक साउंड सुनाई देती है, और जिसके कारण हमें फर्दर पेन होता है. बेसिकली व्हाट हैपन्स, मान के चलो हमने अपना माउथ ओपन करा है, ठीक है, तो ये जॉइंट भी उसके साथ ओपन होना चाहिए, ठीक है, ये जो डिस्क है हमारी, और हमने मैंडिबल को भी फॉरवर्ड मूव करा है, तो मैंडिबल अभी पीछे ही है लेकिन डिस्क आगे की तरफ आ चुकी है. सो दैट्स कंडीशन इज कॉल्ड एज द एंटीरियर डिस्क डिस्प्लेसमेंट, मतलब कि डिस्क इज मूविंग अहेड फॉरवर्ड ऑफ आर लोअर बोन दैट इज मैंडिबल, ठीक है. सो यही रीज़न था हमारा TMJ जॉइंट की जो पेन है और जो क्लिक साउंड के रिलेटेड है. नेक्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट कि हम इसको मैनेज कैसे कर सकते हैं. आपको ये ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि हम इसके लिए हॉट ट्रीटमेंट लें कि हम कोल्ड ट्रीटमेंट लें. सो आइए जानिए, हॉट ट्रीटमेंट कब लेना है, कोल्ड ट्रीटमेंट कब लेना है. कोल्ड ट्रीटमेंट आप तब लो जब आपको जो क्लिक साउंड है, या फिर जो आपको माउथ ओपन करते टाइम या माउथ क्लोज करते टाइम या फिर साइड टू साइड मूव करने पे अगर आपको पेन हो रहा है, लेकिन ये पेन जो आपको हुआ है शॉर्ट टर्म है, यानी कि ये कुछ देर से, यानी कि कुछ हफ्तों से या फिर कुछ दिनों से आपको पेन हो रहा है, इस पेन को हम कंसिडर करेंगे एज अ अक्यूट पेन. अक्यूट पेन मीन्स you are dealing with that pain from a short span of time, ठीक है. इन दैट केस यू हैव टू गो फॉर अ कोल्ड ट्रीटमेंट. कोल्ड ट्रीटमेंट में क्या आ सकता है, आप वहाँ पे आइस पैक लगा सकते हैं, ठीक है, आप हैंकी में बर्फ़ को लपेट के वहाँ पे लगा सकते हैं, उस केस में आपने कोल्ड ट्रीटमेंट करना है. अब हम बात करते हैं हमें हॉट ट्रीटमेंट कब यूज़ करना है. जब आपका पेन कुछ महीनों से कुछ सालों से हो रहा है, दैट इज़ कंसिडर्ड एज अ क्रॉनिक पेन. क्रॉनिक मीन्स दैट यू आर सफरिंग फ्रॉम दैट काइंड ऑफ पेन फ्रॉम अ लॉन्ग स्पैन ऑफ टाइम. उस कंडीशन में आपने क्या यूज़ करना है, हमारा हॉट ट्रीटमेंट, हॉट फर्मेंटेशन. उसमें क्या आता है हॉट फर्मेंटेशन में, लाइक जो हमारी इलेक्ट्रिक वाटर बॉटल्स होती है, ठीक है, आप वो यूज़ कर सकते हो. जो हमारी वो वाली बॉटल आती है रबर बॉटल जिसमें हम गर्म पानी फिल कर सकते हैं, आप वो वाला वाटर बैग यूज़ कर सकते हो. इन अक्यूट केसेस आपने क्या यूज़ करना है, कोल्ड थेरेपी, कोल्ड फर्मेंटेशन, बर्फ़ वगैरह. और इन क्रॉनिक केसेस जब आपको पेन काफ़ी देर, कुछ सालों या कुछ महीनों से है, तो उस केसेस में आपने हॉट फर्मेंटेशन की तरफ जाना है, ठीक. और अगर आपको पेन कुछ एक्सट्रीम ही लेवल पे है, मतलब कि आप कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हो, आपसे बैठा नहीं जा रहा है, उस केस में आपने कोल्ड ट्रीटमेंट से और हॉट ट्रीटमेंट दोनों में से कोई भी ट्रीटमेंट नहीं करना है, ठीक है. उसमें आपने क्या करना है, अपने मसल रिलैक्सेंट्स लेने हैं, डॉक्टर के पास विज़िट करो अपने, ठीक है, उनसे मेडिसिन प्रिस्क्राइब करके पहले आप उस पेन को सबसाइड करो, उस पेन को डाउन करो. जब वो पेन कम हो जाता है उसके बाद देन यू कैन कैटेगराइज कि आपको कोल्ड ट्रीटमेंट की तरफ जाना है कि हॉट ट्रीटमेंट की तरफ जाना है. तब तक आपने दोनों में से कोई भी ट्रीटमेंट को फॉलो नहीं करना, ना कि कोल्ड और ना ही हॉट. पहले उस पेन को सबसाइड होने दो अगर आप एक्सट्रीम ही पेन में सफ़र कर रहे हो, ठीक है. सो दिस वॉज ऑल अबाउट आवर TMJ जॉइंट, दैट यू आर सफरिंग फ्रॉम अ क्लिक जॉइंट प्रॉब्लम और अ नॉट. सो बेसिकली हमारे जो TMJ जॉइंट है उसका क्या फंक्शन हो गया. फर्स्ट ऑफ ऑल इट हेल्प्स टू ओपन द माउथ, सेकेंडली इट हेल्प्स टू क्लोज आवर माउथ, एंड थर्ड इट हेल्प्स इन साइड टू साइड मूवमेंट. ओके, सो आप ये हमेशा याद रखो कि जो क्लिक जॉइंट प्रॉब्लम है, अगर आप उसको अर्लीस्ट ही रिजॉल्व करवा लोगे, सो इट विल हेल्प योर जॉइंट. जैसे हम अपने बाकी नी जॉइंट वगैरह के लिए केयर करते हैं, वैसे ही हमारे जो TMJ जॉइंट है उसके लिए केयर करना उतना ही इम्पॉर्टेंट है. बोथ ऑफ देम आर अ बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, सो यू आर द वन कि आप उसकी अच्छे से केयर कर सकते हो. सो दिस वॉज ऑल अबाउट आवर क्लिक जॉइंट रिलेटेड प्रॉब्लम्स. Hope you find this video informative. If yes, please like, share and subscribe to my channel and share with your friends.
एंड बाकी मुझे कमेंट करके बताएं कि आप भी इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं। ओके, बाकी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बाय।